घर के अंदर वुडन फ्लोरिंग लगाना चाहते हैं लेकिन कंफ्यूज है कौन सी वुडन फ्लोरिंग आपके घर के लिए बेस्ट है, तो इस वीडियो में आपका कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। देखिए, तीन कैटेगरी की आपकी वुडन फ्लोरिंग होती है, हार्ड वुड फ्लोरिंग, सॉलिड वुड फ्लोरिंग और लेमिनेट वुड फ्लोरिंग। अब इन तीनों में से इंडियन कंज्यूमर के हिसाब से, उनके बजट के हिसाब से और इंडियन क्लाइमेट के अकॉर्डिंग आपकी लेमिनेट वुडन फ्लोरिंग बेस्ट रहती है। क्यों? क्योंकि ये टर्माइट प्रूफ रहती है, स्क्रैच रेजिस्टेंस रहती है और इजी टू क्लीन रहती है। और इसमें आपको डिजाइन वैरायटी भी काफी देखने को मिल जाएगी और आपके बजट के अंदर भी ये टाइल्स आपको इजीली मिल जाती है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें।